ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ଯେମିତିକି ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ ସପ୍ତାହର ପ୍ରଥମ ଦିନରେ ତୁମେ କିଛି ନୂଆ ଶିଖିଥାଅ ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ କ୍ଲାସ୍ରେ ଆମେ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିଥାଉ। ତେବେ ଆଜି ତୁମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ ଯାହା ଶିଖିଛ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ର ଅଭ୍ୟାସ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ତୁମେ କହିପାରିବ ଆମେ ସ୍ପେଲିଂ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରିଥାଉ? ସ୍ପେଲିଂ ଅପ୍ସନ୍ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଟାଇପ୍ କରିଥିବା ଟେକ୍ସଟ୍ର ସ୍ପେଲିଂ ଚେକ୍ କରିପାରିବ। ଯଦି ତୁମେ କିଛି ଶବ୍ଦର ସ୍ପେଲିଂ ଭୁଲ ଟାଇପ୍ କରିଛ ତେବେ ତୁମେ ସ୍ପେଲିଂ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରି ତାହାକୁ ଠିକ୍ କରିପାରିବ। ତେବେ କହିପାରିବ ଆମେ ଗ୍ୟାଲେରୀ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ଗ୍ୟାଲେରୀ ଅପ୍ସନ୍ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ସ୍ଲାଇଡ଼୍ରେ ବହୁତ ପ୍ରକାରର ଗ୍ରାଫିକ୍ସ ପାଇପାରିବ। ଗ୍ୟାଲେରୀ ଅପ୍ସନ୍ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ବହୁତ ଚିତ୍ର ମଧ୍ୟ ପାଇପାରିବ ଏବଂ ସ୍ଲାଇଡ଼୍ର ବ୍ୟାକ୍ଗ୍ରାଉଣ୍ଡକୁ ମଧ୍ୟ ବଦଳାଇ ପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ ସ୍ଲାଇଡ଼୍ ଶୋ କରିବା ପାଇଁ ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ କ'ଣ ଅଟେ? ସ୍ଲାଇଡ଼୍ ଶୋକୁ ଚାଲୁ କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ F5 କମାଣ୍ଡର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ଆମେ କଷ୍ଟମ୍ ଆନିମେସନ୍ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ? କଷ୍ଟମ୍ ଆନିମେସନ୍ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ସ୍ଲାଇଡ଼୍ରେ କିମ୍ବା କୌଣସି ଅବଜେକ୍ଟରେ ବହୁତ ପ୍ରକାରର ଇଫେକ୍ଟ ଲଗାଇ ପାରିବ। ଉଦାହରଣ ସ୍ୱରୂପ ଯେମିତିକି ତୁମେ ଫିଲ୍ମରେ ଦେଖିଥିବ ତାହାର ନାମ ବହୁତ ପ୍ରକାରରେ ସ୍କ୍ରିନ୍ରେ ଆସିଥାଏ। ଏହି ଇଫେକ୍ଟ କଷ୍ଟମ୍ ଆନିମେସନ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଦ୍ୱାରା ହୋଇଥାଏ। କ୍ଲୋଜ୍ ୱିଣ୍ଡୋ ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ? କ୍ଲୋଜ୍ ୱିଣ୍ଡୋ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର କରେଣ୍ଟ ଫାଇଲ୍ କିମ୍ବା କରେଣ୍ଟ ୱିଣ୍ଡୋକୁ ବନ୍ଦ କରିପାରିବ। ହାଇଡ୍ ସ୍ଲାଇଡ଼୍ ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ? ହାଇଡ୍ ସ୍ଲାଇଡ଼୍ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ସ୍ଲାଇଡ଼୍କୁ ହାଇଡ୍ କରିପାରିବ। ଆସ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ତୁମକୁ କୁହାଯାଇଥିବା ମାଧ୍ୟମରେ ତୁମର ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କର। କ'ଣ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କରିଦେଇଛ? ଏବେ ଆସ ଆମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ କ'ଣ ଶିଖିଥିଲେ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ଏବେ ପ୍ରଥମ ଷ୍ଟେପ୍ରେ ତୁମେ 5ଟି ସ୍ଲାଇଡ଼୍କୁ ଇନ୍ସର୍ଟ କରିବ। ତୁମେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ସ୍ଲାଇଡ଼୍ରେ ଅଲଗା ଅଲଗା କାମ କରିବ। ପ୍ରଥମ ସ୍ଲାଇଡ଼୍ରେ ତୁମକୁ ଦେଖାଯାଇଥିବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ଟାଇପ୍ କର। ତୁମେ ଯଦି ଚାହିଁବ ସ୍ଲାଇଡ଼୍ର ଡିଜାଇନ୍କୁ ବଦଳାଇ ପାରିବ। ଯଦି ତୁମକୁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ ସେଥିରୁ ଶିଖ। ବର୍ତ୍ତମାନ ସ୍ଲାଇଡ଼୍ର ଡିଜାଇନ୍କୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ତୁମର କର୍ସର୍ କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟର୍କୁ ସ୍ଲାଇଡ଼୍ ଲେଆଉଟ୍ ଅପ୍ସନ୍ ପାଖକୁ ନେଇକି ଯାଅ, ଯାହାକି ଡାହାଣ ପାଖରେ ଅଛି, ଏବଂ ସେଠାରେ ଥିବା ମାଷ୍ଟର୍ ପେଜ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ସେଠାରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାରର ସ୍ଲାଇଡ଼୍ର ଡିଜାଇନ୍ ଆସିଯାଉଛି। ଏହି ମଧ୍ୟରୁ ଗୋଟିଏକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମେ ସିଲେକ୍ଟ କରିଥିବା ଡିଜାଇନ୍ ଅନୁଯାୟୀ ତୁମର ସ୍ଲାଇଡ଼୍ର ଡିଜାଇନ୍ ଚେଞ୍ଜ ହୋଇଯାଇଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ସ୍ଲାଇଡ଼୍ରେ ତୁମେ ତୁମର ଇଚ୍ଛା ମୁତାବିକ ଯେକୌଣସି ଚିତ୍ରକୁ ଇନ୍ସର୍ଟ କରିପାରିବ। ଯଦି ତୁମକୁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ ସେଥିରୁ ଶିଖ। ଗୋଟିଏ ଚିତ୍ରକୁ ତୁମ ଫାଇଲ୍ରେ ଇନ୍ସର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ଗୋଟିଏ ବ୍ଲାଙ୍କ ସ୍ଲାଇଡ଼୍ ନିଅ। ଏଥିପାଇଁ
प्रथमे तुम्हें स्लाइड पेन उपरे राइट क्लिक करो एवं तापरे सेठारे न्यू स्लाइड ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो। यह द्वारा गोटे नुआ स्लाइड आसीजिबो एवं तुम्हें देखि परिबो एहारो डिजाइन पूर्वर डिजाइन परि अटे। एबे याकु चेंज करिबा पई प्रथमे तुम्हें प्रॉपर्टीज ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो जे भली वीडियो रे देखा जाई छी। तापरे सेठारे ब्लैंक स्लाइड उपरे क्लिक करो। एबे तुम्हें देखि परिबो एहारो डिजाइन मध्य पूर्व परि अछि। एबे पुनर्बार मास्टर पेज उपरे क्लिक करो एवं तापरे डिफॉल्ट लेआउट उपरे गोटे थर क्लिक करो। सेठारे गोटे ऑप्शन आसीबो एहिठारे अप्लाई टू सिलेक्टेड फाइल उपरे क्लिक करो। एहा द्वारा तुम आगरे गोटे ब्लैंक स्लाइड आसीजिबो। एबे एथिरे पिक्चर को इनसर्ट करिबा पई तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर को इनसर्ट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो। तापरे पिक्चर ऑप्शन को जाओ एवं सेठारे फ्रॉम स्लाइड उपरे क्लिक करो। तुम आगर गोटे बॉक्स आसीबो एठारु तुम्हारा फाइल अर्थात पिक्चर जेउठारे अछि ताकु सिलेक्ट करि परिबो। एहा डेस्कटॉप डाउनलोड किंबा डॉक्यूमेंट किंबा म्यूजिक जेहेतु आमे गोटे पिक्चर को इनसर्ट करिबा तेणु पिक्चर ऑप्शन को जाओ। एठारे सैंपल पिक्चर मध्यरु गोटे चित्र को बाछ जहाँ को तुम्हें इनसर्ट करिया पई चाहुछो एवं तापरे ओपन उपरे गोटे थर क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा इमेज टी अर्थात चित्र टी तुम्हारा फाइल रे इनसर्ट हो जाइछि। परवर्ती स्लाइड रे तुम्हारा सांग विषय रे लेख। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देख एवं सेथिरु सिख। वर्तमान गोटे नुआ स्लाइड रे तुम सांग विषय रे लेखिबा पई प्रथमे तुम्हें तुम्हारा कर्सर को स्लाइड पेन पाख को आनी राइट क्लिक करो एवं तापरे न्यू स्लाइड उपरे गोटे थर क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो गोटे नुआ ब्लैंक स्लाइड आसी जाई छी। एबे एहा को टाइटल स्लाइड करिबा पई प्रथमे प्रॉपर्टीज उपरे क्लिक करो एवं तापरे टाइटल स्लाइड उपरे गोटे थर क्लिक करो। तुम आगरे टाइटल स्लाइड आसी जिवो। एबे टाइटल जगारे तुम्हें क्लिक करी तुम्हें किसी भी टाइटल लेखि परिबो जे भली वर्तमान एठार लेखा जाई छी टाइप फ्यू लाइन्स एभली भाव तुम्हें लेखि परिबो अबाउट योर फ्रेंड एभली एठार तुम्हें किसी भी तुम टाइटल लेखि परिबो एवं तापरे टेक्स्ट जगारे तुम्हें तुम्हारो सांग विषय रे एठारे किछि लेखि परिबो एवं तापरे परवर्ती स्लाइड रे तुम्हें चाहुथिबा जे कोनसी चित्र तयारी करो एवं ताहा विषय रे गोटिए लाइन टाइप करो। शेष स्लाइड को ब्लैंक रखो। दिया जाइथिबा पाराग्राफ को टाइप करो एवं तापरे स्पेलिंग ऑप्शन रो व्यवहार करी ताहा को ठीक करो। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देख एवं सेथिरु सिख। वर्तमान स्पेलिंग ऑप्शन रो व्यवहार करिया पई एबे तुम्हें देखि परिबो तुम आगरे गोटे स्लाइड रे किछि शब्द लेखा जाइछि जहाँ कि भूल टाइप करा जाइछि। आमे वर्तमान स्पेलिंग ऑप्शन रो व्यवहार करी एहा को ठीक करिबा। एथि पई एबे तुम्हें तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर को टूल्स मेनू को नहीं कि जाओ एवं एहा उपरे गोटिए थर क्लिक करो। तापरे स्पेल चेक ऑप्शन उपरे गोटिए थर क्लिक करो। तुम आगर गोटे बॉक्स आसीबो एठार तुम्हें देखि परिबो आमे टाइप करथिबा शब्दटी एठारे लाल कलर रे देखा जाइछि एवं तळे एथि पई किछि सजेशन रो शब्द रहिछि। एहा पई जेउ शब्दटी सठिक अटे ताकु गोटे थर सिलेक्ट करो एवं तापरे चेंज ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो।
एबे तुमे देखि परिबो सेही शब्दटी सठिक होई जाइछि एवं परवर्ती शब्दटी लाल होई जाइछि एवं ता पई सजेशन आसीथिबा शब्द मध्यरु सठिक शब्द को बाछ एवं ता परे चेंज ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो। एबे तुमे देखि परिबो परवर्ती शब्दटी आसी जाइछि लाल कलर रे एबे ता पई सठिक शब्दटी को बाछ एवं ता परे चेंज ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो। एबे सही परी परवर्ती शब्दटी को सठिक करिवा पई सजेशन रु सठिक शब्दटी को बाछ एवं ता परे चेंज ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो। सही परी परवर्ती शब्दटी को सिलेक्ट करो एवं ता परे चेंज ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो। एबे तुमे देखि परिबो तुमो आ गोटे बॉक्स आसुची जाकि स्पेलिंग करेक्शन कंप्लीट हो गला बोली गोटे बॉक्स आसुची याकु ओके बटन को गोटे थरो प्रेस करो। एही परि भाबरे तुमे स्पेलिंग ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। एबे तुमे गैलरी रु किछि शेप किंबा ग्राफिक्स को ब्लैंक स्लाइड रे इंसर्ट किपरि करिबो देखाओ। अधिक शिखिबा पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान गैलरी ऑप्शन रो व्यवहार करिया पई प्रथमे गोटे तुमे नुआ स्लाइड नियो एथि पई स्लाइड पेन उपरे गोटे थरो क्लिक करो एवं ता परे न्यू स्लाइड उपरे गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा गोटे नुआ स्लाइड आसी जिवो एवं एहा को ब्लैंक स्लाइड करिवा पई स्लाइड लेआउट रु ब्लैंक स्लाइड को गोटे थरो क्लिक करो। एबे तुमे तुमरो कर्सर किंबा पॉइंटर को टूल्स मेनू को नेकी जाओ एवं ता परे गैलरी ऑप्शन को गोटे थरो क्लिक करो। तुम आगरे गोटे नुआ बॉक्स ओपन हेबो जेउथिरे तुमे देखि परिबो विभिन्न प्रकार थीम रहिछि। एबे एठारे एनवायरनमेंट को क्लिक करो एवं ता परे प्रथम चित्रटी पानी रो टैप टी को क्लिक करो। ता परे इंसर्ट ऑप्शन को तुम्हारा कर्सर नियो एवं ता परे कॉपी उपरे गोटे थरो क्लिक करो। तुमे देखि परिबो तुमे सिलेक्ट करथिबा चित्रटी तुम्हारो फाइल ले आसी जाइछि। एबे गैलरी बार टी को हाइड करिया पई एही बिंदु उपरे गोटे थरो क्लिक करो। एबे तुमे एही चित्रटी को छोटो करि परिबो एथि पई एहा उपरे गोटे थरो क्लिक करो एवं एठारे सबुज बटन को तुम्हारा माउस किंबा टचपैड रो बाम बटन को दबाई रखी ऊपर को किंबा तळो करी छोटो कइबा बड़ो करि परिबो। एबे एथिरे किछि टेक्स्ट लेखिबा पई तुमे तुम्हारा कर्सर को नहीं टेक्स्ट टूल को गोटे थरो क्लिक करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि। एहा परे तुम्हारा फाइल ले गोटे थरो क्लिक करो। तुमे देखि परिबो एठारे गोटे छोटो बॉक्स ओपन हेउछि एवं एहा मध्य रे तुमे टाइप करि परिबो। एबे वीडियो रे देखा जाइथियो भली एहिठारे तुमे किछि टाइप करो एही चित्र विषय रे जेउ भली वर्तमान एहिठारे टाइप करा जाइछि सेव वाटर सेव लाइफ। एही परि भाबरे तुमे एहिठारे टाइप करि परिबो जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि। ता परे तुमे प्रत्येक स्लाइड रो टेक्स्ट रे कस्टम एनिमेशन लगाओ। जदि किछि असुविधा हेउछि तबे एही वीडियो को देखो एवं कस्टम एनिमेशन को लगाओ। वर्तमान तुम्हारा स्लाइड रे कस्टम एनिमेशन को व्यवहार करिवा पई प्रथमे तुम्हें सही स्लाइड को सिलेक्ट करो जेउथिरे तुम्हें कस्टम एनिमेशन लगाया पई चाहुछो। एबे प्रथमे प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं ता परे एही स्लाइड रे लेखा दितवा टेक्स्ट गुडी को सिलेक्ट करो अर्थात ए पैराग्राफ टी को सिलेक्ट करो। एथिरे कस्टम एनिमेशन को लगाया पई एहा परे तुम्हारा कर्सर को डाहाण पाखरे थिबा कस्टम एनिमेशन रो बटन पाखो को नेकि जाओ एवं ता उपरे गोटे थरो क्लिक करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि। तुम आगरे आ गोटे छोटो बॉक्स ओपन हेबो एठारे एड उपरे गोटे थरो क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो तुम आगरे विभिन्न प्रकार इफेक्ट्स रहिछि अर्थात स्टाइल रहिछि
तुम्हें इठारो गोटे को सिलेक्ट करो एवं तापरे ओके बटन को प्रेस करो। एबे द्वितीय स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं एही चित्र रे कस्टम एनिमेशन को लगाया पाई प्रथमे एही चित्र को सिलेक्ट करो एवं तापरे एठारे एड ऑप्शन को गोटे थरो क्लिक करो एवं एही इफेक्ट्स गुड़ी का मध्यरु जेकोणसी गोटे को सिलेक्ट करो तुम इच्छा मुताबिक एवं तापरे ओके बटन को गोटे थरो क्लिक करो। यह द्वारा तुम्हारा चित्र रे कस्टम एनिमेशन अप्लाई होई जिवो। यह परे परवर्ती स्लाइड टी को सिलेक्ट करो एवं एठारे तुम्हें कस्टम एनिमेशन को अप्लाई करिया पाई प्रथमे तुम्हें लेखिथिबा टाइटल को सिलेक्ट करो जो भली वीडियो रे सिलेक्ट करा जाई छी। सिलेक्ट करिबा परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को एड ऑप्शन को नहीं गोटे थर क्लिक करो तापरे एही इफेक्ट्स गुड़ी का मध्यरु गोटे इफेक्ट को सिलेक्ट करो एथिपाई तुम्हें स्क्रॉल बार को व्यवहार करी परिबो एवं तापरे ओके बटन को प्रेस करो। एबे एही एनिमेशन गुड़ी को देखिबा पई तुम्हें स्लाइड शो करी देखि परिबो। स्लाइड शो करिबा पई तुम्हें प्रथमे सेही स्लाइड को सिलेक्ट करो जेउठारु तुम्हें स्लाइड शो करिबा पई चाहुछो। एबे प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट करो तापरे स्लाइड शो ऑप्शन को जाई गोटे थरो क्लिक करो। एहा परे स्लाइड शो ऑप्शन को गोटे थरो क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा स्लाइड गुड़ी को फुल स्क्रीन रे आसी जाउछि एवं आगो को बढ़िबा पई तुम्हें डाउन एरो की को व्यवहार करि परिबो। एबे गोटे थरो डाउन एरो की को प्रेस करो तुम्हें देखि परिबो एनिमेशन गुड़ी को आगो को आसुछि। सेहि परे आउ थरे डाउन एरो की प्रेस करो एहा द्वारा परवर्ती स्लाइड आसीबो एवं आउ थरे डाउन एरो की प्रेस करले एथिरे करितिबा एनिमेशन एवं चित्र देखि परिबो। सेहि परे आउ थरे डाउन एरो की प्रेस करो एवं एथिरे तुम्हें देखि परिबो एनिमेशन गुड़ी को चेक करि परिबो एवं ता परे डाउन एरो की को प्रेस करले तुम्हें अन्य स्लाइड गुड़ी को देखि परिबो जेउथिरे आमे एनिमेशन को लगाई नाहु। एबे स्लाइड शो रु बाहर को आसीबा पई अर्थात पूर्व अवस्था को आसीबा पई गोटे थरो एस्केप बटन को प्रेस करो। एही परि भाबरे तुम्हें कस्टम एनिमेशन को व्यवहार करि परिबो। ता परे तुम्हें स्लाइड को किपरि हाइड करिबो किंबा लुचाइबो देखाओ एवं ता परे स्लाइड शो किपरि करिबो ताहा देखाओ। तापरे जाओ एवं न्यू विंडोर व्यवहार द्वारा तुम्हें वर्तमान गोटे नुआ फाइल को आनी देखाओ। तुम्हें वर्तमान नुआ आनीथिबा विंडो को किपरि क्लोज किंबा बंद करिबो ताहा देखाओ। आजिरो क्लास एहिठारे शेष हैला। तुम्हें तुम्हारो फाइल को क्लोज करो एवं सठिक भावरे तुम्हारो कंप्यूटर को बंद करो। आजिरो क्लास रे तुम्हें पूर्व क्लास रे कौन सब सीखी थिलो ताहार अभ्यास करिलो जेमिति कि आमे स्पेलिंग काहे कि व्यवहार करि थाउ आमे गैलरी काहे कि व्यवहार करि थाउ आमे आमर स्लाइड को बड़ स्क्रीन रे किंबा फुल स्क्रीन रे किपरि देखिबा स्लाइड शो सेटिंग द्वारा कौन होई थाए कस्टम एनिमेशन द्वारा कौन होई थाए तुम्हें स्लाइड को हाइड किपरि करिबो तुम्हें गोटे नुआ विंडो को किपरि आनिबो एवं तुम्हें गोटे विंडो को किपरि बंद करिबो कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती।